हाय गाइस, मैं डॉक्टर परवीन अज्जानी चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज मैं आपको एक होम्योपैथिक कफ सिरप के बारे में जानकारी देने वाली हूँ, तो आइए शुरू करते हैं। एक होम्योपैथिक कफ सिरप जिसका नाम है अल्फा कॉफ कफ सिरप। ये कफ सिरप बहुत ही सेफ है। अल्फा कॉफ कफ सिरप बहुत ही सूदिंग इफेक्ट देने वाली कफ सिरप है। अल्फा कॉफ कफ सिरप बहुत ही फास्ट रिलीफ देने वाली कफ सिरप है। WSI द्वारा बिलीमार श्वाबे इंडिया प्राइवेट लिमिटेड द्वारा तैयार की गई यह एक बहुत ही अच्छे टेस्ट की कफ सिरप है। आज की तारीख में इसका प्राइस है ₹120 और इसका जो मैन्युफैक्चरिंग डेट है उसके आगे 5 साल तक यह इफेक्टिव रहती है। मीन्स 5 साल तक आप इसे यूज कर सकते हैं, तो ये एक इसका प्लस पॉइंट है। इसमें बहुत अच्छी अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन्स जो कि कफ पर काम करती है उसका कॉम्बिनेशन से यह कफ सिरप बनी है, जैसे कि रूमेक्स क्रिस्पस, जस्टिसिया, इपिकैक, स्पॉन्जिया टोस्टा, स्टिक्टा पल्मोनेरिया, एंटीमोनियम टार्टेरिकम, कॉकस कैक्टाई, ड्रॉसेरा, बाल्सामम एंड सिनिगा। इस तरह की यहाँ मेडिसिन्स डाली गई है और इसके बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स है। इसमें कोई सिडेटिव नहीं है, तो इसे लेने पर ड्रॉजीनेस भी नहीं आता, जैसे कि दूसरे कफ सिरप्स लेने पर ड्रॉजीनेस आ जाता है, तो ये भी एक इसका प्लस पॉइंट है। डोजेस की बात की जाए तो डोजेस में एडल्ट्स 2-2 छोटे चम्मच गुनगुने पानी के साथ में दिन में 3 बार 3-3 घंटे के अंतर से ले सकते हैं। बच्चों को देना है तो 1-1 चम्मच गुनगुने पानी के साथ में 3-3 घंटे के अंतर से दिन में 3 या 4 बार दे सकते हैं। यदि बच्चे छोटे हैं तो आधा-आधा चम्मच गुनगुने पानी के साथ में 3-3 घंटे के अंतर से 3 या 4 बार दे सकते हैं। तो ये बहुत ही इफेक्टिव और बहुत ही सेफ कफ सिरप है। आप वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि बारिश के मौसम में सभी इसका लाभ उठा सके। और यदि आप वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। एक बात है कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी एंड ड्यूरिंग लैक्टेशन, गर्भावस्था में या फिर स्तनपान के दौरान ये कोई भी मेडिसिन्स बिना डॉक्टर की सलाह लिए बगैर नहीं लेना है। बाकी हर कोई, बच्चे से लेकर बुजुर्ग तक, हर कोई बेफिक्र होकर इसे ले सकते हैं। और इसके जो मेडिसिन्स है उसके सिम्टम्स के बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको देना चाहती हूँ। जैसे कि रूमेक्स है, उसमें पंखे की हवा से या फिर ठंडी हवा में जाने से खांसी बढ़ती है। जस्टिसिया है, उसमें कफ के साथ में डिस्निया रहता है, स्नीजिंग और होर्सनेस भी रहता है। इपिकैक में कफ के साथ में नौशिया रहता है और कभी कभी कफ के साथ में वॉमिटिंग भी हो जाती है। स्पॉन्जिया टोस्टा में पूरा रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट ड्राई रहता है, इसलिए इसका कफ बार्किंग टाइप ऑफ कफ रहता है और खाने पीने से खांसी में राहत मिलती है। स्टिक्टा पल्मोनेरिया, यह इसका कफ जो होता है वो बहुत सारा म्यूकस रहता है और रात को इसकी खांसी बहुत अधिक हो जाती है और खांसते समय इसमें छाती में या सर में दर्द भी हो सकता है। एंटीमोनियम टार्टेरिकम ये बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी है। रेटलिंग कफ रहता है, चेक करने पर सीने में घर घर की आवाज सुनाई देती है और सफोकेटिव टाइप का कफ रहता है। बहुत ही
बच्चों को सांस लेने में भी बहुत तकलीफ होती है। कॉकस कैक्टाई का जो कफ है वो अर्ली मॉर्निंग यानी सुबह उठते से शुरू हो जाती है खांसी, इस तरह की खांसी होती है। ड्रोसेरा ये वूपिंग कफ में दी जाती है और इसका जो मिडनाइट एग्रीवेशन रहता है यानी कि आधी रात में खांसी शुरू हो जाती है और खाने पीने से खांसी और बढ़ जाती है। इसके बाद बाल्सामम ये क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस में दी जाती है और सेनिगा जो है वो कफ के साथ में टेम्पररी लॉस ऑफ वॉइस रहता है, यानी कफ के साथ आवाज भी पूरी तरह बैठ जाता है। इस तरह से ये सारी मेडिसिन है। ये अल्फा कॉफ कफ सिरप बहुत ही उपयोगी है, आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। तो मिलते हैं मेरे अगले वीडियो के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। टेक केयर।